अरे वाह, आज अपनी दुकान पे चिकन चौपास्टिक लगाऊंगा। अरे ये क्या, उस भैया का तो ये चिकन चौपास्टिक गिर गया है, जाके दे आती हूँ। ऐसे कैसे दे आओगी, एक मुझे दो। चल मौली दे मुझे। नहीं मैं क्यों दूं, मुझे पता है आप उस भैया को देने जा रहे हो। ठीक है मौली, तू ना दे, तू बहुत गंदी है। ओ भैया, ये चिकन चौपास्टिक कितने रुपए का है? क्या ये वाला? ये तुझे 1 रुपए का मिलेगा। 1 रुपए का? भैया ये लॉलीपॉप कितने का है? ये लॉलीपॉप तुझे पूरे 5 रुपए का मिलेगा। और ये वाली गोली रख मौली, मुझे पता लग गया तुझे कुछ नहीं लेना है, बस रेट पूछी जा रही है। मुझे इस चिकन चौपास्टिक के बदले ये लॉलीपॉप और ये मीठी गोली दे दो। ये वाला चिकन चौपास्टिक मैं तुझे फ्री में दे दूंगा अगर इन सब से तूने लाइक को सब्सक्राइब